हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं बनाने वाला हूं बहुत ही तेज़ हवा देने वाला टेबल फैन। और इसे कैसे बनाते हैं इसकी पूरी डिटेल्स मैंने इस वीडियो में दिखाई है, तो इस वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना। नाउ लेट्स स्टार्ट इट। Perfect.
थैंक यू सो मच एंड तक देखने के लिए एंड सब्सक्राइब फॉर नेक्स्ट वीडियो।